बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नींद में खर्राटे आना, खर्राटों पर इंसान का इख्तियार नहीं। बाद लोगों के खर्राटे तो ऐसे ज़ोरदार होते हैं कि इनसे वाकई तकलीफ़ होती है। अगर एक कमरे में कई लोग सो रहे हों तो सब आजमाइश में आ जाते हैं। ऐसा आदमी अगर सफ़र में वगैरह पर हो तो पहले ही साथ वाले को बता दे कि मुझे खर्राटे आते हैं, तो शायद मारे खौफ के उसे नींद ही ना आए। बहरहाल ये बेचारे भी मजबूर हैं, खर्राटे इनके इख्तियार में नहीं होते। किसी को थकन की वजह से भी खर्राटे आते हैं, तो किसी को नींद में कमी की वजह से। अगर ऐसे आदमी ने नींद कम की है और एक आध घंटे का जागा हुआ है तो शायद फिर इसके करीब कोई सो भी ना सके। बहरहाल ये कोई बीमारी नहीं है बल्कि एक फितरी अमल है। अल्लाह हमें बग़ैर खर्राटों वाली पुरसकून नींद अता फरमाए। आमीन।